Hello everyone, welcome to my channel. This is Priya Bhargav. Today I am going to tell you about the important topics which have already come in the examination from December 2018 to June 2022. In semesters, June and December में होने वाले exams में जो भी topic पे questions आए हुए हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊँगी. 10 मार्कर में क्या आता है, 6 मार्कर में क्या आता है एंड 3 मार्कर में कितना आता है. इससे पहले दिसंबर 2018 के पहले जो टॉपिक्स आ चुके हैं उनका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ और मेंबर्स के लिए अवेलेबल है ये वीडियो एक्सक्लूसिवली, क्योंकि अभी एग्ज़ाम चल रहे हैं इसलिए मैंने पब्लिक किया हुआ है. लेकिन कल के बाद ये अब मेंबर्स के लिए चला जाएगा, जो मेंबरशिप लेंगे उन्हीं को ही ये अवेलेबल होगा. सो लेट अस स्टार्ट विद दिस वीडियो. 10 मार्कर्स में जो क्वेश्चंस अभी तक आ चुके हैं मैं एक एक बार रीड कर देती हूँ. आप चाहें तो स्क्रीन को रोक के, वीडियो को रोक कर इनको खुद से भी रीड कर सकते हैं, ये पूरा स्क्रीन पे विजिबल होगा. सो लेट अस स्टार्ट विद द क्वेश्चंस. क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट इज़ द पर्पस. ये 10 मार्कर्स बता रही हूँ मैं पहले, एंड 10 मार्कर जो मैंने पूरे कलेक्ट किए वो 23 क्वेश्चंस हैं इस लिस्ट में. तो लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ सैम्पलिंग. Discuss the various sampling methods. Number 2, differentiate between experimental research and field experiment. Discuss the strengths and weaknesses of field experiment. Question number 3, what is quasi-experimental design? Explain its advantages and disadvantages. Question number 4, discuss the various steps and approaches to discourse analysis. Question number 5, define and elucidate the types of correlational research design. Discuss the standard of quality used in assessing correlational design. Question number 6, define reliability. Discuss the various method of estimating reliability. Question number 7, discuss in detail the factorial design. Question number 8, how is data interpreted in qualitative research. Explain the contents of research report. Question number 9. Explain the various steps involved in a research process. Question number 10. Discuss the objectives of research design. Differentiate between quasi-experimental design and true experimental design. Question number 11. Discuss various sampling methods. Question number 12. Discuss the meaning of research. What are the basic considerations in research process? Question number 13. Discuss the steps in research process. Question number 14. Explain single factor design. Give suitable examples to illustrate the types of design. Question number 15. Explain the steps in evaluating and interpreting data in qualitative research. Question number 16. Examine the approaches and steps in discourse analysis. Question number 17, what is a variable? Explain different types of variables. Question number 18, discuss the various types of quasi-experimental design. Question number 19, elucidate the steps and coding system in grounded theory. Question number 20, explain the objectives of research design. Discuss the types of experimental research design. Question number 21. Discuss the goals and steps of grounded theory. Question number 22. Define reliability. Discuss the methods of estimating reliability. Question number 23. Compare and contrast between group and within group design. ये दो तरह की design होती है, between group and within group design. सो फ्रेंड्स, ये तो थे 10 मार्कर क्वेश्चंस जो अब तक आ चुके हैं. आपको जो क्वेश्चन पेपर में आएंगे वो आपको 4 क्वेश्चंस 10 मार्कर दिए जाते हैं, जिसमें से आपको कोई 2 अटेम्प्ट करने होते हैं. नाउ कमिंग टू 6 मार्क्स. 6 मार्क्स में कितने क्वेश्चंस आए हैं, तो मैंने टोटल जो 30 क्वेश्चंस की लिस्ट बनाई है इसमें आपको 6 क्वेश्चन अवेलेबल होते हैं, जिसमें से आपको 4 अटेम्प्ट करने होते हैं. तो ये कौन कौन से हैं देखते हैं. क्वेश्चन नंबर 1, डिफाइन वैलिडिटी. डिस्कस द वेरियस थ्रेट्स टू इंटरनल वैलिडिटी. क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ रिसर्च डिज़ाइन. एक्सप्लेन वेरियस टाइप्स ऑफ रिसर्च डिज़ाइन. क्वेश्चन नंबर 3, डिस्कस द पोटेंशियल डिफिकल्टीज इन द फॉर्मुलेशन ऑफ ए गुड हाइपोथीसिस.
क्वेश्चन नंबर 4, एक्सप्लेन वेरियस टाइप्स ऑफ फैक्टोरियल डिज़ाइन. क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट आर द वेरियस स्टेप्स इन्वॉल्व्ड इन एनालाइजिंग क्वालिटेटिव रिसर्च डेटा. क्वेश्चन नंबर 6, डिस्कस द वेरियस टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स. क्वेश्चन नंबर 7, इल्यूसिडेट द टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस. डिस्कस द एरर्स इन हाइपोथेसिस टेस्टिंग. क्वेश्चन नंबर 8, एक्सप्लेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस इन अ सर्वे रिसर्च. व्हाट आर द डिफिकल्टीज इन्वॉल्व्ड इन सर्वे रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 9, डिफरेंशिएट बिटवीन एक्सपेरिमेंटल एंड क्वासी एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन. क्वेश्चन नंबर 10, व्हाट इज बिटवीन ग्रुप डिज़ाइन. एक्सप्लेन मैच्ड ग्रुप डिज़ाइन. क्वेश्चन नंबर 11, डिफाइन वैलिडिटी. डिस्कस द वेरियस थ्रेट्स टू इंटरनल वैलिडिटी. क्वेश्चन नंबर 12, व्हाट इज सर्वे रिसर्च. डिस्कस द वेरियस टाइप्स इन कंडक्टिंग सर्वे रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 13, इल्यूसिडेट द स्टेप्स ऑफ एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 14, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय क्वालिटेटिव रिसर्च. डिस्कस इट्स वेरियस टाइप्स. क्वेश्चन नंबर 15, डिस्कस द वेरियस स्टेप्स ऑफ इवेलुएटिंग डेटा इन क्वालिटेटिव रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 16, डिफाइन कोरिलेशनल रिसर्च डिज़ाइन. डिस्कस द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ कोरिलेशनल डिज़ाइन. क्वेश्चन नंबर 17, डिफाइन वेरिएबल. एक्सप्लेन एक्सट्रानियस एंड कोफाउंडिंग वेरिएबल्स. नाउ क्वेश्चन नंबर 18, डिस्कस द डिफरेंट मेथड्स यूज्ड इन कलेक्टिंग डेटा इन सर्वे रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट इज रिसर्च डिज़ाइन. एक्सप्लेन इट्स ऑब्जेक्टिव्स. क्वेश्चन नंबर 20, डिफाइन सैम्पल. एक्सप्लेन एनी टू नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड्स. क्वेश्चन नंबर 21, डिफरेंशिएट बिटवीन एक्सटर्नल एंड इंटरनल वैलिडिटी. डिस्कस द थ्रेट्स टू एक्सटर्नल वैलिडिटी. क्वेश्चन नंबर 22, डिस्क्राइब द मेथड्स ऑफ डेटा कलेक्शन इन सर्वे रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 23, डिफाइन एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च. एक्सप्लेन द स्टेप्स इन्वॉल्व्ड इन एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 24, एक्सप्लेन द रेलिवेंस ऑफ क्वालिटेटिव रिसर्च इन साइकोलॉजी. डिस्कस द टाइप्स ऑफ क्वांटिटेटिव रिसर्च. सो थोड़ा ध्यान देना, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव दोनों ही पूछे इसमें. क्वेश्चन नंबर 25, डिस्क्राइब द कंटेंट्स ऑफ क्वालिटेटिव रिसर्च रिपोर्ट. क्वेश्चन नंबर 26, डिफरेंशिएट बिटवीन वेरिएबल एंड कंस्ट्रक्ट. एक्सप्लेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स. क्वेश्चन 27, डिस्कस द वेरियस डेटा कलेक्शन मेथड्स यूज्ड इन सर्वे रिसर्च. क्वेश्चन 28, इल्यूसिडेट द वेरियस आस्पेक्ट्स टू बी कंसिडर्ड फॉर कंस्ट्रक्टिंग अ फील्ड एक्सपेरिमेंट. क्वेश्चन नंबर 29, डिस्कस द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ कोरिलेशनल डिज़ाइन. क्वेश्चन नंबर 30, डिफरेंशिएट बिटवीन क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च. तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने बताया, सिक्स मार्कर में सिक्स क्वेश्चंस होंगे, उनमें से आपको फोर अटेम्प्ट करने होंगे. अगेन, सिक्स मार्कर में आपको थ्री शीट्स फिल करनी है, टेन मार्कर में आपको फाइव शीट्स फिल करनी है, एंड थ्री मार्कर में आपको हाफ से लेके वन शीट्स फिल करनी होगी. थ्री मार्कर में कौन कौन से टॉपिक्स पूछे गए हैं उनके बारे में आपको बताती हूँ. 18 है टोटल जो मैंने निकाले हैं दिसंबर 2018 से लेके जून 2022 तक. बीच में दो बार ये एग्ज़ाम हुए नहीं थे, इसीलिए थोड़ा डाटा कम है. तो कौन कौन से क्वेश्चंस हैं? नंबर 1, प्लेसिबो बायस. नंबर 2, पोस्ट हॉक फॉलेसी. क्वेश्चन नंबर 3, स्टेप्स इन एथनोग्राफिक रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 4, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी. 5th, स्टेप्स इन एथनोग्राफिक रिसर्च मेथड. 6th, issues of reliability and validity in discourse analysis. 7, types of constructs. 8, field experiments. 9, types of coding in grounded theory. 10, factorial design. 11, convergent validity and discriminant validity. 12, criteria for selection of case study. 13, research biases. 14, types of hypothesis. 15, types of ethnographic research. 16, qualities of a good research. 17, relevance of discourse analysis. And 18, types of ethnographic research. So, इसमें आपको थ्री टॉपिक्स मैंशन किए जाएंगे क्वेश्चन पेपर में, एंड थ्री में से आपको कोई टू अटैम्प्ट करने होंगे. तो फ्रेंड्स, दिस वॉज ऑल अबाउट दिस वीडियो वेयर आई हैव मैंशनड ऑल द क्वेश्चन दैट हैड बीन देयर इन द क्वेश्चन पेपर, जो अभी तक आ चुके हैं. मैंने पूरा डाउनलोड करके क्वेश्चन पेपर और उसमें से कॉपी पेस्टिंग की है इसमें, सो दैट आपका टाइम बचे. सो आई होप ये बेनिफिशियल रहेगा आपको. अगर है तो प्लीज़ कॉमेंट करना एंड लाइक करना मत भूलना, एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, शेयर करें आपस में, सो दैट सबको इसका बेनिफिट हो सके. एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस दी नोटिफिकेशन बेल सो दैट यू गेट दी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन.
कीप ऑन वॉचिंग. थैंक्स फॉर वॉचिंग. टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड ऑल द वेरी बेस्ट. बाय बाय.